एक समय की बात है, एक गांव में एक आदमी आया और उसने गांव वालों से कहा कि वो बंदर खरीदने आया है और वो एक बंदर के 10 रुपये देगा। चूंकि गांव में बहुत सारे बंदर थे इसलिए गांव वाले तुरंत ही इस काम में लग गए। उस आदमी ने 10 रुपये की रेट से 1000 बंदर खरीद लिए। अब बंदरों की सप्लाई काफी घट गई और धीरे धीरे गांव वालों ने बंदर पकड़ने का प्रयास बंद कर दिया। ऐसा होने पर उस आदमी ने फिर घोषणा की कि अब वो 20 रुपये में एक बंदर खरीदेगा। ऐसा सुनते ही गांव वाले फिर से बंदरों को पकड़ने में लग गए। बहुत जल्द बंदरों की संख्या इतनी घट गई कि लोग ये काम छोड़ अपने खेती बाड़ी में लगने लगे। अब एक बंदर के लिए 25 रुपये दिए जाने लगे, पर उनकी तादाद इतनी कम हो चुकी थी कि पकड़ना तो दूर उन्हें देखने के लिए भी बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। तब उस आदमी ने घोषणा की कि वो एक बंदर के 50 रुपये देगा, पर इस बार उसकी जगह बंदर खरीदने का काम उसका असिस्टेंट करेगा क्योंकि उसे किसी ज़रूरी काम से कुछ दिनों के लिए शहर जाना पड़ रहा है। उस आदमी की गैरमौजूदगी में असिस्टेंट ने गांव वालों से कहा कि वो पिंजरे में बंद बंदरों को 35 रुपये में उससे खरीद लें और जब उसका मालिक वापस आए तो उसे 50 रुपये में बेच दें। फिर क्या था, गांव वाले ने अपनी जमा पूंजी बाजारों को खरीदने में लगा दी और उसके बाद ना कभी वो आदमी दिखा ना ही उसका असिस्टेंट, बस चारों तरफ बंदर ही बंदर थे। दोस्तों, कुछ ऐसा ही होता है जब स्पीक एशिया जैसी कंपनी अपना बिजनेस फैलाती है। बिना ज़्यादा मेहनत के जब पैसा आता दिखता है तो अच्छे अच्छे लोगों की आंखें चौंधिया जाती हैं और वो अपने तर्क सांगत दिमाग की ना सुनकर लालच में फंस जाते हैं। जब स्पीक एशिया आई थी तो मुझे भी कई लोगों ने इस ज्वाइन करने के लिए कहा था, पर मैंने ज्वाइन नहीं किया क्योंकि मैं उनके बिजनेस मॉडल से संतुष्ट नहीं हो पाया। और यकीन जानिए, ज़्यादातर लोग संतुष्ट नहीं हो पाते। जब बहुत आसानी से पैसा आता दिखता है तो कहीं ना कहीं आपके अंदर से आवाज़ आती है कि कहीं कुछ गड़बड़ है, पर हम ये सोच के पैसे लगा देते हैं कि अगर कंपनी 6 महीने और नहीं भागी तो भी मेरा पैसा निकल जाएगा। कई लोगों का पैसा निकल भी जाता है, पर जहां एक आदमी को फायदा होता है वहीं 10 लोगों का नुकसान भी होता है। यानी यदि आप अपने लाभ के लिए किसी ऐसी कंपनी से जुड़ते हैं तो आप कई लोगों का नुकसान भी कराते हैं और अधिकतर नुकसान उठाने वाले लोग आपके करीबी होते हैं। इसलिए कभी भी ऐसे लुभावने वादों में मत आइए। आप पैसे तो गंवाएंगे ही, साथ में रिश्तों में भी दरार पड़ जाएगी। तो अब जब कभी कोई आपसे बिना मेहनत के पैसा कमाने की बात करे, आप उसे इस मंकी बिजनेस की कहानी सुना दीजिए और अपना पल्ला झाड़ लीजिए।